तो आखिर क्यों हमें करना पड़ा पहली बार ऑर्डर रिजेक्ट? तो हुआ ये कि यार आज हमारी क्लाउड किचन का 6th डे था और यार रोज की तरह हम अपनी प्रिपरेशन कर रहे थे और फिर शुरू होता है ऑर्डर का सिलसिला। मतलब यार सच में एक के बाद एक धड़ाधड़ ऑर्डर आने लगे। सीरियसली यार एक टाइम पे तो ऐसे हालात हो गए कि इस छोटू से ओवन में 3-3 पिज्जा बनाने पड़े। और यार तभी हमें एक और कुरकुरे मोमोज का ऑर्डर आ गया, लेकिन यार हमारे तो सारे मोमोज खत्म हो गए थे, जिसकी वजह से यार हमें पहली बार किसी ऑर्डर को रिजेक्ट करना पड़ा। और यार जोमेटो पे ना एक पॉलिसी है कि अगर आप कस्टमर का ऑर्डर रिजेक्ट करते हैं तो जोमेटो वाले ना आपका आउटलेट 1 घंटे के लिए बंद भी कर सकते हैं। पर यार क्योंकि हमारा पहला रिजेक्शन था तो शायद उन्होंने हमारे साथ ऐसा नहीं किया। पर यार हमारी कोशिश रहेगी कि अब दोबारा किसी ऑर्डर को रिजेक्ट ना करना पड़े।